बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, दिस इज़ वकास अहमद फ्रॉम प्रोग्रेसिव मॉडल स्कूल। वी आर स्टडिंग चैप्टर नंबर 3, बायोडाइवर्सिटी। इन प्रीवियस लेक्चर वी हैव स्टडीड अबाउट टैक्सोनॉमी, द एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ क्लासिफिकेशन। टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी हिस्ट्री ऑफ क्लासिफिकेशन सिस्टम। सो द अर्लीस्ट सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म कम फ्रॉम द ग्रीक फिलोसोफर एरिस्टोटल। ही डिवाइडेड द लिविंग ऑर्गेनिजम्स इंटू टू ग्रुप्स। The organisms in two groups, they can be either animalia or they can be planty. Now the in 70s Abu Usman Umar Al-Jahiz, he wrote characteristics of 350 species of animals in his book. He also wrote a lot about the life of an ants. In 1172 Ibn Rushd translated Aristotle's book The Anima, which is about on the soul in Arabic. Many biologists work in this field, but in Carlos Linnaeus divided the nature into three kingdoms, the three kingdom system. Nowadays the five kingdom system is adopted, but this in the start they have given two kingdom system, then three kingdom system, and the last they have given the five kingdom system, which is still applicable. Now in three kingdom system, he divided the nature into three kingdoms: mineral, vegetable, and animals. He used five ranks in classification, that is class, order, genus, species, and variety. Now we are going to study the biologist who done a lot of work in this field. The first scientist whose name is Andrea Claspino divided plants into 15 groups and called them genera. Then John Ray published important works on the plants classification. Then Augustus introduced the taxon of order, as we has already studied about the order. Now Terniford introduced the taxa of class and species, ye bhi hum piche pad chuke hain. Then Carlos Linnaeus, jiska bhi hum discuss kar rahe the, ke grouped species according to the similar physical characteristics. Now we'll move to the two kingdom system. What is the two kingdom system and what is three kingdom system and what is five kingdom system? In two kingdom system, it is the oldest classification, in which classified all organisms into two kingdoms, plantae and animalia. In according to this system, all the organisms that prepare food from simple inorganic material and thus can store energy are autotroph, and they are included in kingdom plantae. And on the other hand, the organism that cannot synthesize their own food and they depend on autotroph, they are included in kingdom animalia. Now the problem lies there is the according to this system, bacteria, fungi, and algae are included in kingdom plantae. Some taxonomists found this system unworkable because many unicellular organisms like Euglena have both plant-like characteristic and animal-like characteristics. So इनके पास दोनों characteristics हैं, ये plant-like भी कुछ इनमें characteristic हैं, कुछ animal-like भी. तो इनको plant में include करना, कुछ taxonomists थे उन्होंने इस चीज़ पे कहा कि ये जो two kingdom system है ये ठीक नहीं है. अब उसके बाद क्या किया गया, इस problem को solve करने के लिए three kingdom system लाया गया. In 1866, Ernst Haeckel solved the first objection. उन्होंने third जो kingdom था Protista, उसको introduce किया और उसमें accommodate किया Euglena-like structures को, bacteria हो गया इन चीज़ों को, but fungi जो था still included in the kingdom plantae. ये भी एक major problem था. अब एक और three kingdom system का drawback ये था कि इसने डिफरेंस को क्लियर नहीं किया था बिटवीन प्रोकैरियोट्स एंड यूकैरियोट्स. सम बायोलॉजिस्ट डिसएग्री अबाउट द पोजीशन ऑफ द फंजाई इन द किंगडम प्लांटी बिकॉज फंजाई रिजेंबल प्लांट्स इन मेनी वेज बट आर नॉट ऑटोट्रॉफ. ये फंजाई जो होता है ये प्लांट्स का रिजेंबल तो करता है लेकिन ये अपना फूड खुद नहीं बनाता. ये अपना फूड कैसे, बाय अब्जॉर्प्शन ये अपना फूड अब्जॉर्ब करता है. अब उसके बाद देखें एक और, इसमें भी ये मसला भी है कि जो
फंजाई होता है उसके पास सेलुलोज नहीं होता इनकी सेल वॉल में, हालांकि प्लांट्स में होता है, तो इसको हम इसको इसमें इंक्लूड नहीं कर सकते। नेक्स्ट, फाइव किंगडम सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया। इन 1937 ईच ऑटन सजेस्टेड द टर्म ऑफ प्रोकैरियोटिक टू डिस्क्राइब बैक्टीरिया एंड यूकैरियोट टू डिस्क्राइब एनिमल्स एंड प्लांट्स। 1967 रॉबर्ट विटिकर इंट्रोड्यूस फाइव किंगडम सिस्टम। अब इस सिस्टम किस चीज़ पे बेस्ड करते हैं हम पढ़ेंगे, द लेवल ऑफ सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, दे कैन बी प्रोकैरियोटिक, यूनि सेलुलर, यूकैरियोटिक एंड मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक। मोड ऑफ न्यूट्रिशन, दे कैन बी फोटोसिंथेटिक्स, जैसे प्लांट हो गया, अब्जॉर्प्शन, फंजाई हम जो पढ़ा जाए, उसके बाद इंजेक्शन इंजेशन। अब इनकी बेस पे फाइव किंगडम बनाए गए। अब फाइव किंगडम कौन कौन से थे, किंगडम प्रोटिस्टा, किंगडम मोनरा, किंगडम फंजाई, किंगडम प्लांटी एंड एनिमेलिया। इन 1988 द मॉर्गुलस एंड स्विच फाइव किंगडम को मजीद क्लासीफाई किया। दे कंसीडर जेनेटिक अलोंग द सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन एंड मोड ऑफ न्यूट्रिशन। अब फाइव किंगडम को हम एक डीपली एक्सप्लेन करेंगे। अब सबसे पहले जो आता है किंगडम मोनरा आता है, ये प्रोकैरियोटिक होता है। ये प्रोकैरियोटिक में सेल होते हैं, ये यूनिसेलुलर होते हैं। अब इसमें ये क्या होते हैं कि ये प्रोकैरियोटिक सेल आर रेडिली डिफरेंट फ्रॉम यूकैरियोटिक सेल। अब क्या होता है इनमें के मोस्ट आर हेटरोट्रॉफिक बट सम परफॉर्म फोटोसिंथेटिक बिकॉज दे हैव क्लोरोफिल इन देयर साइटोप्लाज्म। अब उसके बाद देखें इसमें आप इंक्लूड कर सकते हैं बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया इसमें आते हैं। उसके बाद किंगडम प्रोटिस्टा, किंगडम प्रोटिस्टा जो है ये यूनिसेलुलर है, ये यूकैरियोटिक है, प्रोकैरियोटिक नहीं है, ये यूकैरियोटिक है एंड सिंपल मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म इसमें आते हैं। अब इसमें एल्जाई आ सकता है जो सिंपल यूनिसेलुलर है, और कुछ मल्टीसेलुलर है वो भी आ सकते हैं। ये रिजेंबल करते हैं प्लांट से, विद इन सेल वॉल इनके अंदर होता है, इनके अंदर क्लोरोफिल भी होता है। बट सिंपल मल्टीसेलुलर मीन दैट डू नॉट हैव मल्टीसेलुलर सेक्स ऑर्गन्स। सिंपल मल्टीसेलुलर जो हम वर्ड यूज़ कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि इनके पास मल्टीसेलुलर सेक्स ऑर्गन्स नहीं है। अब और इनमें एम्ब्रियो ड्यूरिंग द लाइफ साइकिल नहीं बनता। अब इसमें प्रोटोजोन्स भी हैं, ये एनिमल्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, इनमें क्लोरोफिल नहीं होते, सेल वॉल नहीं होते, सम प्रोटिस्ट आर फंजाई लाइक भी इसमें होते हैं। अब हम किंगडम फंजाई को पढ़ेंगे। अब किंगडम फंजाई क्या है, इसमें इंक्लूड होते हैं यूकैरियोटिक मल्टी सेलुलर हेटरोट्रॉफ, दे आर एब्जॉर्प्टिव इन देयर न्यूट्रिशनल मोड, जैसे मशरूम वगैरह हो गए। अब दे लिव ऑन ऑर्गेनिक मटेरियल, सिक्रीट डाइजेस्टिव इंजाइम एंड अब्जॉर्ब स्मॉल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल फॉर्म बाय डाइजेशन बाय इंजाइम्स। अब किंगडम प्लांटी, ये सिंपल है लेकिन इसका जो स्ट्रक्चर है, इसके जो सेलुलरिटी है बहुत कम्प्लेक्स है। इट इंक्लूड यूकैरियोटिक मल्टी सेलुलर ऑटोट्रॉफ, ये अपने फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस इनमें होता है, मल्टी सेलुलर सेक्स ऑर्गन्स होते हैं और एम्ब्रियो ड्यूरिंग द सेल साइकिल बनते हैं। मॉसेस, फर्न्स, फ्लावरिंग प्लांट जो है वो इसमें इंक्लूड होते हैं। उसके बाद किंगडम एनिमेलिया, ये भी यूकैरियोटिक होते हैं, मल्टी सेलुलर होते हैं, ये फूड अपना प्लांट से लेते हैं, ठीक है, ये डिपेंड करते हैं। उसके बाद इनमें सेल वॉल नहीं होता क्योंकि सेल वॉल प्लांट्स में होता है। अब इनको आप देखें, एक टेबल है जिसमें कंपेयर किया गया है किंगडम्स, सेल टाइप्स उनकी, न्यूक्लियर इनवेलप, सेल वॉल, मोड ऑफ न्यूट्रिशन, मल्टी सेलुलरिटी। किंगडम मोनरा जो है ये बाकी फोर किंगडम से डिफरेंट है, किस में, सेल टाइप में, ये प्रोकैरियोटिक सेल टाइप है, बाकी सारे यूकैरियोटिक है। न्यूक्लियर इनवेलप भी इसमें एब्सेंट है क्योंकि ये प्रो का मतलब होता है फॉल्स, ना होना, ठीक है। उसके बाद सेल वॉल, इसमें सेल वॉल कुछ में होता है, कुछ में नहीं होता, नो सेलुलोज इसमें होता है। अब जो किंगडम एनिमेलिया है इसमें सेल वॉल नहीं होता क्योंकि ये एनिमल है, एनिमल में सेल वॉल नहीं होता। मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो आप इनका देखें तो किंगडम मोनरा ऑटोट्रॉफ कैन बी हाइटरोट्रॉफ, ठीक है। उसके बाद जो प्रोटिस्टा है इसमें फोटोसिंथेसिस हो सकता है, हेटरोट्रॉफ हो सकता है और कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। फंजाई में अब्जॉर्प्टिव होता है, जबकि प्लांट में हम पढ़ चुके हैं कि फोटोसिंथेसिस होता है, और जो एनिमेलिया में होता है इंजेस्टिव हेटरोट्रॉफ। मल्टी सेलुलरिटी को देखा जाए तो किंगडम मोनरा जैसे हम पढ़ चुके हैं प्रोकैरियोट्स हैं, यूनिसेलुलर हैं, तो इसमें एब्सेंट होते हैं, और प्रोटिस्टर में एब्सेंट इन मोस्ट फॉर्म में होते हैं,
और फंजाई में प्रेजेंट इन मोस्ट फॉर्म, जब प्लांट जो है ये मल्टी सेलुलर है प्रेजेंट इन ऑल फॉर्म, और एनिमल में भी सब में प्रेजेंट होता है। नाउ देर इज अ स्पेशल केस अबाउट वायरसेस, दे आर नॉट इंक्लूडेड इन एनी किंग फाइव एनी ऑफ द फाइव किंगडम बिकॉज दे सम ऐसे टेक्सोनोमिस्ट बिलीव दैट दे आर लिविंग, सम बिलीव दे आर नॉन लिविंग। सो बिकॉज ऑफ देयर क्रिस्टलाइन नेचर दे आर कंसिडर्ड एज नॉन लिविंग। दे आर ए सेलुलर, दे डू नॉट हैव सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन बट दे शो सम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स। फॉर एग्जाम्पल वायरसेस कॉन्टेन इधर डी एन ए और आर एन ए बोथ इन इन देयर प्रोटीन कोड, दे रिप्रोड्यूस इन लिविंग और सेल्स वेयर दे के कॉज अ नंबर ऑफ हार्मनेस हार्म या आप कोई भी डिजीजेस कॉज कर सकते हैं, ठीक है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स में रहते हैं, उन्हीं में ये रिप्रोड्यूस होते हैं। सो इनको किसी भी किंगडम में इंक्लूड नहीं किया गया। बायोनोमियल नोमेनक्लेचर, बायोनोमियल नोमेनक्लेचर इज द मेथड ऑफ गिविंग साइंटिफिक नेम टू द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। ये एक मेथड है जिसमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स को साइंटिफिक नेम दिए जाते हैं। एज द वर्ड ना बाइनोमियल सजेस्ट दैट द साइंटिफिक नेम ऑफ स्पीशी कंसिस्ट ऑफ टू नेम्स, द फर्स्ट इज द जीनस एंड द सेकेंड नेम इज ऑफ द स्पीशी। अब द स्वीडिश बायोलॉजिस्ट कार्लोस लिनियस द फर्स्ट इंट्रोड्यूस एंड अडॉप्टेड द सिस्टम ऑफ बायोनोमियल नोमेनक्लेचर। देर आर द सम रूल्स while given are applied while given name to the species. The first rule is the scientific names are usually printed in italics, ठीक है, italic writing style में ही print किए जाएंगे, जिस तरह आपके सामने नजर आ रहा है होमो सेपियंस जो है इटैलिक स्टाइल में है। द फर्स्ट देन द सेकेंड रूल इज दिस, देख द फर्स्ट टर्म जेनरिक नेम ऑलवेज बिगेन विद द कैपिटल लेटर वाइल स्पीशीज नेम इज नेवर कैपिटलाइज्ड। जो फर्स्ट टर्म होगा, जेनरिक नेम होगा, जो जीनस नेम होगा, उसका जो फर्स्ट वर्ड होगा वो कैपिटल होगा। जैसे ऊपर होमोसेपियन में देखें आप एच कैपिटल है। इन वाइल्ड द स्पीशीज नेम, जो सेकंड नेम है स्पीशीज नेम, वो कभी भी कैपिटल नहीं होता। द साइंटिफिक नेम इज जनरली रिटन इन फुल व्हेन फर्स्ट इट इज फर्स्ट यूज, बट व्हेन स्पीशीज फ्रॉम द सेम जीनस आर बीइंग लिस्टेड इट मे बी देन abbreviated by using an initial word, ठीक है। अगर आप उस फॉर एग्जाम्पल होमो सेपियन को बार बार रिपीट आ रहा है आपके लिखने में आ रहा है, आप यूज करने में बार बार होमो सेपियन आ रहा है, तो आप फर्स्ट टाइम उसको कंप्लीट यूज करोगे एंड नेक्स्ट टाइम आप जो हो उसको एब्रीवेटेड करेंगे, आप पहले एच डॉट सेपियंस लिखेंगे होमो सेपियंस को, ठीक है। ये मेथड था जो आप करेंगे। अब सिग्निफिकेंस क्या है, ये किसकी ज़रूरत क्या है, इसकी अहमियत क्या है। इन बायोलॉजिकल रिसर्च कॉमन नेम कैन कॉज मैनी प्रॉब्लम्स। डिफरेंट रीजन में एक ऑर्गेनिज्म का डिफरेंट नेम हो सकता है और कॉमन नेम डिफरेंट प्रॉब्लम्स ला सकता है बायोलॉजिकल रिसर्च में। फॉर एग्जाम्पल कॉमन नेम ऑफ ऑनियन इन उर्दू इज प्याज, बट इन डिफरेंट रीजन ऑफ पाकिस्तान इट इज ऑल्सो नेम एज गेंडा, बैसल एंड वैसल। इन अदर कंट्रीज हैज इट्स सेट्स ऑफ नेम, ठीक है, डिफरेंट कंट्रीज में ऑनियन को डिफरेंट नेम दिया जाता है। सो बायोलॉजिस्ट ने इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक साइंटिफिक नेम दिया इसको, ठीक है, एलियम कीपा, ठीक है। इसको एक बाय अब बाय इन द होल वर्ल्ड इट इज नेम्ड एज इन बायोलॉजिस्ट इट इज नेम एज एलियम कीपा इन होल द वर्ल्ड। कॉमन नेम्स हैव नो साइंटिफिक बेसिस। फॉर एग्जाम्पल द फिश इज अ वर्टिब्रेट एनिमल विद फिन्स एंड गिल्स, बट सेवरल कॉमन नेम्स ऑफ सिल्वर फिश, क्रेफिश, जेलीफिश, स्टारफिश डू नॉट फिट द बायोलॉजिस्ट डेफिनेशन ऑफ अ फिश। टू अवॉइड ऑल दिस कन्फ्यूजन ऑर्गेनिजम्स आर गिवन साइंटिफिक नेम बाई यूजिंग बाइनोमियल क्लेचर। नाउ देर आर सम एग्जाम्पल्स, ऑनियन, एलियम सीपा, कॉमन सी स्टार, एस्ट्रिस रूबेंस, हाउस क्रो, कर्वस स्प्लेंडर्स। कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, ड्यूरिंग द लास्ट सेंचुरी लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी हैज़ बीन इंक्रीजली ऑब्जर्व, ठीक है। इन द मॉडर्न एरिया ड्यू टू द ह्यूमन एक्शन स्पीशीज एंड इको सिस्टम आर थ्रेटन विद द डिस्ट्रक्शन ऑन एक्सट्रीमली सीन इन द अर्थ हिस्ट्री, ठीक है। अब
इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे कि हम बायोडाइवर्सिटी, एनिमल्स, प्लांट्स और ऑर्गेनिजम्स, लिविंग ऑर्गेनिजम्स को कैसे सेफ रख सकते हैं, उनको कैसे कंजर्व कर सकते हैं, जो कौन सी चीज़ें उनको हार्म करती है, हम इसको डिस्कस करेंगे। अब यहाँ दो टर्म्स बड़ी समझने वाली हैं जो हमने समझनी है, दैट इज एक्सटेंट और इनडेंजर्ड। सो द एक्स वी फर्स्ट डिस्क गोइंग टू डिफाइन एक्सटेंट। अ स्पीशी दैट नो लॉन्गर लिव्स इन एन इको सिस्टम इज कॉल्ड एक्सटेंट इन दैट ऑर्गेनि इको सिस्टम। किसी स्पीशी ऑर्गेनिज्म की अगर स्पीशी बिल्कुल ख़त्म हो गई हो तो हम उसको एक्सटेंट कहते हैं, ना पाया जाना, ना पैद, बिल्कुल ना होना, हम उसको एक्सटेंट बोलते हैं। ऑन द अदर हैंड इनडेंजर्ड तब बोलते हैं जब उनके नंबर ऑफ स्पीशीज डिक्रीज कर जाए, अबाउट टू एक्सटेंड, एक्सटेंड ना हुई हो लेकिन एक्सटेंड होने के बिल्कुल करीब आ जाए तो हम उनको इनडेंजर्ड स्पीशीज बोलते हैं। देर आर मैनी रीजन्स बिहाइंड द लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी, दैट कैन बी पोल्यूशन, दैट कैन बी अदर मैनी प्रॉब्लम्स। देर आर लिस्टेड आर द सम लिविंग एनिमल्स विच आर अबाउट टू एक्सटेंड एंड सम आर द एक्सटेंड एनिमल्स इन पाकिस्तान, इन अदर कंट्रीज। इम्पैक्ट ऑफ ह्यूमन बींग्स ऑन बायोडाइवर्सिटी, वॉट इज द इम्पैक्ट ऑफ ह्यूमन बींग्स ऑन बायोडाइवर्सिटी। द फर्स्ट मेजर प्रॉब्लम इज द पॉपुलेशन, इंक्रीज इन द पॉपुलेशन। आबादी का बढ़ना बायोडाइवर्सिटी के लिए एक मेजर प्रॉब्लम है, और जो डिफरेंट अदर प्रॉब्लम्स भी हैं, फॉर एग्जांपल हमारा जो ह्यूमन बींग्स की वजह से हैं, ड्यू टू द ह्यूमन बींग, हैबिटेट लॉस, डिफॉरेस्टेशन, ओवर हंटिंग, इंट्रोडक्शन ऑफ रिमूवल स्पीशीज, पोल्यूशन, क्लाइमेट चेंज, दिस ऑल आर द ड्यू टू ह्यूमन बींग्स। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस वन बाय वन ऑल ऑफ दिस। नाउ द मेजर इम्पैक्ट कॉज बाय स्पीशी इंट्रोडक्शन, देन हैबिटेट डिस्ट्रक्शन, हंटिंग, 2% अदर फैक्टर्स आर इंक्लूडेड। नाउ डिफॉरेस्टेशन एंड ओवर हंटिंग। डिफॉरेस्टेशन इज द कटिंग डाउन ऑफ ट्रीज, कटिंग डाउन ऑफ फॉरेस्ट। सो द फॉरेस्ट आर लिविंग प्लेस फॉर द लिविंग ऑर्गेनिज्म, एनिमल्स, फॉर द एनिमल्स देयर इन द इको सिस्टम, दे आर लिविंग इन द फॉरेस्ट मोस्टली। सो द वैन द फॉरेस्ट एंड ट्रीज आर कट डाउन, देयर विल यू नो प्लेस फॉर देम टू लिव। सो द मेजर कॉज इज डिफॉरेस्ट्रेशन। डिफॉरेस्ट्रेशन अफेक्ट द अमाउंट ऑफ वाटर इन द सॉइल एंड मॉइस्चर इन द एटमोसफेयर। वैन देयर इज नो ट्रीज टू कीप सॉइल इन प्लेस, देयर आर मोर चांसेस ऑफ सॉइल इरोजन। हैवी रेनफॉल वॉशिज द सॉइल रिवर्स, एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स आर वॉश आउट फ्रॉम द सॉइल। डिफॉरेस्टेशन ऑल्सो कंट्रीब्यूट टू डिक्रीज ट्रांसपायरेशन विच लेसन क्लाउड फॉर्मेशन, द अल्टीमेट रिड्यूस द सोर्स ऑफ रेन। नाउ डिफॉरेस्टेशन कैन कॉज सॉइल इरोजन, चॉपिंग ऑफ ट्रीज फॉर द कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स। देर आर मेनी कॉजेज ऑफ डिफॉरेस्टेशन। डिफॉरेस्टेशन पीपल यूज फॉर इंडस्ट्रियल पर्पज, फॉर पेपर पर, फॉर गेन इकोनॉमिक इकोनॉमिक थिंग्स। फॉरेस्ट सपोर्ट कंसिडरेबली बायोडाइवर्सिटी। द यूटिलाइजेशन ऑफ फॉरेस्ट प्रोडक्ट इंक्लूडिंग टिम्बर, फूल, वुड प्ले अ की रोल इन ह्यूमन सोसाइटीज। फॉरेस्ट एक्सट्रैक्ट्स कार्बन डाइऑक्साइड एंड पोल्यूटेंट्स फ्रॉम द एयर, दस कंट्रीब्यूटिंग द बायोस्फेयर स्टेबिलिटी। फॉरेस्ट ऑल्सो वैल्यूड फॉर द एस्थेटिक ब्यूटी एंड टूरिस्ट अट्रैक्शन। फॉरेस्ट हमारे ऑक्सीजन के लिए भी ज़रूरी है क्योंकि वहाँ प्लांट्स हैं, प्लांट्स जो है ट्रीज मेजर सोर्स ऑफ ऑक्सीजन है, और ब्यूटी के लिए भी है, टूरिस्ट अट्रैक्शन के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। नाउ द अदर फैक्टर इज ओवर हंटिंग। ओवर हंटिंग ऑल्सो अ कॉज ऑफ एक्सटिंक्शन ऑफ थाउजेंड एंड हंड्रेड ऑफ स्पीशीज, इंडेंजर्ड स्पीशीज, फॉर एग्जाम्पल व्हेल्स, आइबेक्स, यूरियल, मारखोर। कमर्शियल हंटिंग बोथ इलीगल एंड लीगल बोथ आर हार्मफुल फॉर स्पीशीज बायोडाइवर्सिटी। नाउ व्हाट आर द स्टेप्स टेकन फॉर द कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी। देयर आर मेजर स्टेप्स आर टेकन ग्लोबली। बायोलॉजिस्ट
अर्ग द नेशनल पॉलिसी मेकर्स टू स्टेट अ सेट ऑफ रूल नेसेसरी टू प्रोटेक्ट स्पीशीज, दे आर मैनी लॉज आर मेड टू प्रोटेक्ट द स्पीशीज. पाकिस्तान फेसिस सिवियर थ्रेट्स टू एनिमल्स एंड प्लांट स्पीशीज, मैनी कॉजेज ऑफ देयर लॉस आर रैपिड ग्रोथ इन ह्यूमन पॉपुलेशन, प्योवर्टी, लो लिटरेसी रेट. द इंटरनेशनल यूनियन फॉर द कंजर्वेशन ऑफ नेचर एंड नेचुरल रिसोर्सेज एंड द वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड वर्क इन क्लोज कोऑर्डिनेशन विद पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड अदर गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन टू प्रोमोट फॉरेस्ट इम्पॉर्टेंस, द इम्पॉर्टेंस ऑफ स्पीशीज एंड बायोडाइवर्सिटी. नाउ देर आर मेजर societies and strategies which are going on from in Pakistan to promote good forestry and agriculture and different species related things. Now following are the few examples of environmental work which are going on in Pakistan. National Conservation Strategy. In 1980, IUCN and the government of Pakistan formulated this strategy for conservation of Pakistan's biodiversity. UN Convention of Combating Deforestation. This is an international treaty against damage and poverty in dry lands. Pakistan signed this in 1997. Himalaya Jungle Project. It is started in 1991 in Palas Valley, Khyber Pakhtunkhwa, the richest areas of biodiversity in Pakistan. Now the fourth one is conservation of biodiversity of Suleiman Range, Balochistan. In 1992, WWFP started the conservation program, Northern Areas Conservation Project. The northern area of Pakistan serves as a habitat of natural wildlife species. The NACP project of WWFP, which is successful in many implementation of a ban on hunting of these species. Number six is the conservation of migratory birds in Chitral. There are many birds which migrate during the winter from Russia towards Pakistan. They move from the area of Chitral of KPK. So to avoid the hunting, WWF taken many steps to reduce the hunting pressure in 1992. The number seven is the conservation of Chiltern Marhor. Marhor is the national animal of Pakistan. So WWF developed the management plan of this park in Quetta to save the number of marhor. Ban on games. There are some games in Pakistan which are played using animals. So WWF has played a successful role in imposing ban on illegal practices. Now the endangered species in Pakistan, which are the कौन से ऐसे एनिमल्स हैं जो बिल्कुल इनडेंजर्ड हैं, जो ख़त्म होने वाले हैं, जिनकी स्पीशी नंबर बिल्कुल डिक्रीज हो गया है. द फर्स्ट वन इंडस डॉल्फिन. अकॉर्डिंग टू WWFP, ओनली 600 एनिमल्स ऑफ स्पीशीज ऑफ इंडल लेफ्ट टुडे. मैनी इनकी रीज़न है वाटर पोल्यूशन, पाउचिंग, डिस्ट्रक्शन एंड ऑफ हैबिटेट. देन नेक्स्ट इज Marco Polo sheep. Marco Polo sheep are mostly found in Khunjarab National Park and nearby areas. Their number have rapidly decreasing in last two decades, and WWFP started many programs to save their number. Hubara bustard, the bird fly to Pakistan in winter season from Soviet territory and settle in Cholistan and their Thar desert. The decline is major reason hunting and destruction of the habitat. Hunting is a major problem in the decreasing Hubara bustard number. So that's all from today's lecture. Thank you so much.